हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आप आए हैं पहली बार तो चैनल को करें सब्सक्राइब। चलिए आज का नेट स्टार्ट करते हैं आज का। चलिए, तो किस शहर में फ्लिपकार्ट ने एक डाटा सेंटर स्थापित किया है? किस शहर में फ्लिपकार्ट ने एक डाटा सेंटर स्थापित किया है? तो आंसर है आपका हैदराबाद। किस दिन को प्रत्येक वर्ष पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो किस दिन को प्रत्येक वर्ष पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है? 22 अप्रैल। और इस बार की थीम क्या थी ये आप मुझे कमेंट में बताइए। एस मुथैया का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? एस मुथैया का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? पत्रकार। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, ये वीडियो आपको 10 PM तक आपको मिल जाया करेगा। ये करंट का डेली मिला गया। किसको ट्विटर ने भारत के लिए नया प्रबंधक निर्देशक नियुक्त किया है? तो ऑप्शन है आपके ये, तो आंसर आपका हो जाएगा मनीष महेश्वरी। क्या आंसर हो जाएगा आपका? मनीष महेश्वरी। अमरपाल इनका हाल ही में निधन हो गए, कौन थे? तो ये आपके कौन थे? गायक। आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कौन थे, तो ये आपके क्या थे? गायक। सऊदी अरब ने भारत के हज कोटे को कितना कर दिया है? तो ये हो जाएगा 2 लाख। और कितने से कितना करा है? तो 1,75,000 से, यानी कि 25,000 आपका प्लस कर दिया है इन्होंने।